एक घने जंगल में एक नन्ही चिड़िया रहती थी। वो हर सुबह उत्साह से अपने घोंसले से निकलती और खुशी खुशी दाने चुगने जाती थी। एक दिन जब वह खाने की तलाश में दूर जंगल के एक अजनबी कोने में पहुंची, तो उसे एक सुनसान और डरावनी जगह दिखाई दी। वहां एक पुराना सूखा पेड़ खड़ा था, जिसके पास से रहस्यमयी और भयानक आवाजें आ रही थी। चिड़िया का दिल तेजी से धड़कने लगा, लेकिन उसे लगा शायद वहां कुछ खाने को मिल जाए। जैसे ही वह हिम्मत जुटाकर उस पेड़ के पास पहुंची,